मेरे चैनल की किसी भी वीडियो को देखने के लिए यूट्यूब पे जाके सर्च कीजिए #टेक्निकल जतिन या फिर इसी वीडियो के नीचे सब्सक्राइब बटन बना होगा उसको दबा दीजिए, साथ में बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि आपको मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाए। तो आप देख रहे हो टेक्निकल जतिन यूट्यूब चैनल। आज हम बात करेंगे फिडी स्पिनर के बारे में, ये क्या होता है और ये क्या काम करता है। तो दोस्तों बिना टाइम वेस्ट किए चलिए शुरू करते हैं। तो जैसे कि आप अपनी स्क्रीन पे देख पा रहे हैं कुछ ऐसा ही दिखता है फिडी स्पिनर। और दोस्तों यही नहीं, इसका प्राइस डिपेंड करता है इसका शेप और स्टाइल कैसा होगा। आपको जान के हैरानी होगी कि इसका जो प्राइस है वो 200 रुपये से शुरू होता है और 40,000 रुपये तक बिकता है दोस्तों ऑनलाइन मार्केट में। और दोस्तों अब आपके दिमाग में ये बात आ रही होगी इसमें ऐसा क्या है जो इतना महंगा बिकता है। मैं आपको बताता हूँ दोस्तों इसमें ऐसा क्या है जो मैंने ऑनलाइन पढ़ा है, बहुत ही ज़्यादा वेबसाइट पर या फिर यूट्यूब पर वीडियो देखी है। तो इससे होता क्या है, अगर आप स्ट्रेस के मरीज हो या फिर डिप्रेशन में रहते हो तो आपको करना क्या है, इसको अपने हाथ में ले लेना है और इसको घुमाई जाना है। ये आपको स्ट्रेस से रिलीफ देता है या फिर किसी चीज़ के ऊपर फोकस करने में आपकी मदद करता है। तो दोस्तों मैं आपको रेकमेंड करूँ तो इस चीज़ को बिल्कुल भी मत लीजिएगा, क्योंकि मैंने इसके बहुत ही गंदे गंदे रिव्यू भी पढ़े हैं और कुछ लोगों ने ये भी लिखा कि उनको इस चीज़ का कोई फायदा नहीं हुआ। उनमें से मैं एक ट्रू ओपिनियन आपके सामने रखना चाहता हूँ, एक क्लिप दिखाना चाहता हूँ आपके यूट्यूब चैनल की आए सीखते हैं कि उन्होंने इस चीज़ का रिव्यू किया था और उन्होंने इस चीज़ के बारे में क्या कहा। फैन फॉलोइंग इस चीज़ की, इस प्रोडक्ट की। तो अगर आप नहीं जानते हो तो बोला जा रहा है कि इसे जो है आप यूज़ करने के बाद आपका स्ट्रेस कम होता है, आपको काफ़ी ज़्यादा सेटिस्फेक्शन मिलता है और अगर आप फ्री बैठे हो तो आप इसे यूज़ कर सकते हैं। लेकिन मैंने इसे 2 हफ्तों के लिए यूज़ किया। खुद का एक्सपीरियंस अगर आपके साथ शेयर करूं तो बहुत घटिया था। 0% मुझे सेटिस्फेक्शन मिला, 0% मेरा स्ट्रेस कम हुआ। तो जैसे कि आपने उस क्लिप को देखा, उन्होंने ये कहा कि इस चीज़ से उनको कोई फायदा नहीं हुआ। अगर आप इस वीडियो को पूरा देखते हो, उन्होंने ये भी कहा कि इस चीज़ को उन्होंने हफ्ते तक यूज़ किया लेकिन उनको कोई फायदा नहीं हुआ इस चीज़ से। अंत में आपको यही कहना चाहता हूँ कि इस चीज़ के ऊपर बिल्कुल भी पैसे मत वेस्ट कीजिएगा। अगर एक 20-25 रुपये में मिलता है तब भी अच्छा, लेकिन 40,000 रुपये में, 20,000 रुपये में कौन खरीदेगा इसको। अगर 200-300 भी मिलता है बहुत ही ये महंगा है। मुझे नहीं लगता इस चीज़ का कुछ होता है। लेकिन मैं आपको यही समझाना चाहता हूँ कि इस चीज़ को आप बिल्कुल भी मत खरीदेगा। ये सिंपल योयो की तरह है यार, जो आप छोटे होते शायद आपने कभी चलाया होगा। ये खिलौना है तो इसको क्यों आप खरीदोगे 200-300 रुपये में, जबकि इसका कोई फ़ायदा ही नहीं है। लेकिन अगर आप खरीदना चाहते हो तो आप खरीद सकते हो, मैं आपको कोई चीज़ के लिए फोर्स नहीं कर रहा। और दोस्तों अगर आपको इस फिडी स्पिनर को लेके मेरा पॉइंट ऑफ व्यू अच्छा लगा तो इस वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा। और दोस्तों अगर आपको ये पॉइंट ऑफ व्यू मेरा फिडी स्पिनर को लेकर अच्छा नहीं लगा तो प्लीज़ दोस्तों एक बार कमेंट सेक्शन में लिख दीजिएगा कि आपको ये वीडियो अच्छी नहीं लगी। और दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा अगर आप ऐसी वीडियो हर रोज चाहते हो या फिर इससे भी अच्छी वीडियो चाहते हो। तो फिर मिलोगे आपसे अगली वीडियो, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों लेकिन मैं आपको यही समझाना चाहता था इस चीज़ को कभी भी मत। दोस्तों लेकिन मैं आपको इस चीज़ को